एक सीधी चाबी लेकर बहुत ज़्यादा रफ्तार पर मोर्स कोड में बात करते थे। काम करता हुआ आदमी एक टेलीग्राफ चाबी पर लफ्ज़ों का मैसेज भेजेगा जो ट्रांसमीटर को ऑन या ऑफ कर देता है। इस मशीन की रेडियो की वेव छोटे डॉट और बड़े डैश बना रही थी, जिसके जोड़े मोर्स कोड की दूसरी अलामतें और लफ्ज़ों पर मुश्तमिल थी। ये मशीन सिर्फ दिन की रोशनी में 300 मील तक मैसेज मुंतकिल कर सकती थी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब और लाइक करें।